नमस्कार। आज मैं आपके साथ खांसी की एक ऐसी दवाई के बारे में डिस्कस करने जा रहा हूँ जिससे पुरानी से पुरानी खांसी ठीक हो जाएगी। दवाई का नाम है टैबलेट लीवोफ्लॉक्स 500 mg, टैबलेट लीसेफ एम, टैबलेट डॉक्सीसाइलिन 400 mg और टैबलेट डेफकोट 6 mg की है। इस दवाई को एक बार नोट कर लें और मेडिकल स्टोर से या किसी डॉक्टर की सलाह के बिना इस दवाई को ना लें, क्योंकि काफी हैवी डोज है और इस दवाई की सिर्फ 2 ही डोज लेनी है, यानी 4 गोली सुबह 4 गोली शाम को। इससे आपकी खांसी तुरंत राहत मिलेगी। मुझे भी एक डॉक्टर ने यह सलाह दी थी, मेरी खांसी जो थी तुरंत ठीक हो गई इससे।